अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उन अनोखे जानवरों के बारे में जो कि बगैर कुछ खाए पिए कई माह और साल तक भी जिंदा रह सकते हैं। नाजरीन, हम इंसान बगैर खाए पिए जिंदा नहीं रह सकते। खुराक हमारे जिस्म का एक अहम हिस्सा है और इंसान को फितरी तौर पर हर रोज खाना पीना जरूरी होता है। उसके बगैर इंसान जिंदा नहीं रह सकते। जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो मालूम पड़ेगा कि इस दुनिया में ऐसे जानवर भी मौजूद हैं जो बगैर कुछ खाए पिए कई महीनों और यहाँ तक के सालों तक भी जिंदा रह सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम उनके बारे में जानेंगे। नंबर 1 पे जो जानवर है उसका नाम है बियर यानी कि रीछ। रीछ सर्दियों के मौसम में बहुत ज्यादा सोते हैं। ज्यादा नींद की वजह से उनके जिस्म की तवानाई महफूज रहती है, जिसकी वजह से वो बगैर कोई भी चीज खाए पिए 100 दिन तक जिंदा रह सकते हैं। इसके अलावा रीछ के अंदर सूंघने की जबरदस्त सलाहियत होती है और इस जानवर की एक और खास बात यह है कि बावजूद इसके कि इसका वजन बहुत ज्यादा होता है, ये बहुत तेज भाग भी सकता है, पहाड़ों पर भी चढ़ जाता है और हत्ता के तैराकी भी कर सकता है। नंबर 2 पे है कैमल, ऊंट। ऊंट को रेगिस्तान का जहाज भी कहा जाता है। ऊंट एक बहुत ही फायदेमंद जानवर है। इसका गोश्त भी खाया जाता है और दूध भी पिया जाता है और इसके अलावा सामान वगैरह को एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाने के लिए भी ऊंट का इस्तेमाल किया जाता है। हम में से अक्सर लोग ऊंट की गुहान को देखकर सोचते होंगे कि पता नहीं इसका क्या मकसद है, इसका क्या काम है। तो नाजरीन, आज मैं आपको बताता चलूं कि इसकी गुहान के अंदर बहुत सारे फैट्स जमा हो जाते हैं, जिनकी मदद से ये ऊंट बगैर पानी के 40 दिन तक जिंदा रह सकता है। और आपको ये भी बताता चलूं कि एक ऊंट की औसत उम्र 40 से 50 साल तक होती है और चूंकि इसको रेगिस्तान का जहाज भी कहा जाता है, इसकी रफ्तार रेगिस्तान के अंदर 65 किलोमीटर यानी कि 65 किलोमीटर पर हार होती है। नंबर 3 क्रोकोडाइल, मगरमच्छ। मगरमच्छ पानी और खुश्की दोनों जगहों पर रहता है। इसके दांत बहुत तेज होते हैं और ये शिकारी भी बहुत अच्छा होता है। इसकी कुव्वत से समात बहुत ही मजबूत होती है। यहाँ तक के माहिरीन कहते हैं कि एक मगरमच्छ अंडे के अंदर अपने बच्चे के रोने की आवाज भी सुन सकता है। और हाँ, एक मगरमच्छ का वजन 1200 किलोग्राम तक भी हो सकता है। मगरमच्छ चूंकि ज्यादातर वक्त एक ही जगह साकिन रहता है या बहुत ही स्लोली आहिस्ता आहिस्ता हरकत करता है, जिसकी वजह से इसकी तवानाई महफूज रहती है और बगैर खुराक के कई महीनों तक ये जिंदा रह सकता है। नंबर 4 फ्रॉग। मेंढक जमीन और खुश्की दोनों जगहों पर रहते हैं, लेकिन पानी में ज्यादातर खुश रहते हैं। इसके 4 पाँव होते हैं, पिछले 2 पाँव अगले से ज्यादा बड़े होते हैं, जिसे ये ऊंची छलांग लगाते हैं। औसत उम्र 10 से 12 साल तक होती है। गर्मी के मौसम में जमीन के ऊपर रहते हैं, जबकि ठंड के मौसम में जमीन के अंदर बिलों में रहते हैं और वहाँ पर ये बगैर कुछ खाए पिए जिंदा रहते हैं। ये कई हफ्तों और यहाँ तक के 16 महीनों तक भी बगैर खाए पिए जिंदा रह सकते हैं। नंबर 5 शार्क। ये दुनिया के तमाम समुद्रों में पाई जाती है और ये शार्क मछली ताजा पानी में नहीं होती, ये गहरे पानी में पाई जाती है। माहिरीन के मुताबिक इसकी औसत उम्र 20 से 30 साल तक होती है। ये 8 से 10 हफ्तों तक बगैर खुराक के जिंदा रह सकती है। इसके अलावा इसके सूंघने की सलाहियत भी बहुत अच्छी होती है और ये मछली बहुत अच्छी शिकारी भी होती है और ये अपने बच्चों को पेट के अंदर ही शिकार करना सिखा देती है। इसके बच्चे माँ के पेट के अंदर एक दूसरे का शिकार शुरू कर देते हैं। नंबर 6 स्नेक। सांप एक नहायत जहरीला जानवर है। ये पानी और खुश्की दोनों जगहों पर पाया जाता है। इसकी बहुत ज्यादा अक़साम होती हैं। सांपों की एक किस्म जिसे शीशनाग कहा जाता है की औसत उम्र 100 साल के लगभग होती है। कुछ सांप हवा में छलांग लगाने की भी सलाहियत रखते हैं। सांप की एक खुसूसियत ये भी है कि ये 1 साल तक बगैर खुराक के जिंदा रह सकते हैं। नंबर 7 स्पाइडर। मकड़ियों के अंदर आमतौर पर खुराक को स्टोर करने की सलाहियत होती है, जो कि वो अपने अंदर ही स्टोर करती हैं और अगर कभी ऐसा वक्त आ जाए कि उनको खाना पीना मुयस्सर ना हो तो तब भी वो 3 से 4 माह तक जिंदा रह सकती हैं। नंबर 8
ٹرٹائز کچھوا بڑے کچھوے بغیر پانی اور خوراک کے 2 سے 3 سال تک زندہ رہ سکتے ہیں۔ کچھوے پانی میں بھی رہتے ہیں اور خشکی میں بھی رہتے ہیں، اور ان کا شمار بھی ان جانوروں میں ہوتا ہے جو کہ بغیر کچھ کھائے پیے کئی مہینوں تک اور حتیٰ کہ 2 سے 3 سال تک بھی کچھوے بغیر کچھ کھائے پیے بغیر پانی کے اور خوراک کے زندہ رہ سکتے ہیں۔ اچھا ناظرین، اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ہاں، ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔